बोर्ड है HP ProDex 400G4 MT माइक्रोडॉट PC और इसमें USB कोड काम नहीं कर रहे हैं। तो डिस्प्ले देखते हैं, चलिए लगाते हैं इसको पावर, और ये पावर लग चुका है। अब ऑन करते हैं दोस्तों। तो पूरा वीडियो देखिए, हम इसको USB सेक्शन कैसे रिपेयर करते हैं वो हम जानेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम पावर सप्लाई कनेक्ट करते हैं। अब यहाँ से ऑन करते हैं, देखिए ऑन हो गया, कोडिंग आ गई। ये लगाते हैं, डिस्प्ले भी आना चाहिए। और एक बार अभी बंद होगा ये, एक दो बार तो डिस्प्ले आएगी, अदरवाइज नहीं आएगी। तो वेट करते हैं, फैन रख देते हैं इस पर, बंद हो गया, फिर अगेन चालू होगा 88। अब डिस्प्ले आना चाहिए, हमने लगा रखा है इधर, देखिए डिस्प्ले आ चुका है। ओके, और चलिए USB चेक करते हैं एक एक करके कीबोर्ड में। यहाँ पे लगाया बट कोई मूवमेंट नहीं, ये भी नहीं काम कर रहा। ओके, ये भी नहीं काम कर रहा। ये भी नहीं काम कर रहा है, कोई भी USB काम नहीं कर रहा है इसमें। ठीक है, देखिए बखूबी नहीं काम कर रहा है। चलिए फ्रंट वाला चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों इसमें लंबा मैं ज़्यादा बताना नहीं चाहता हूँ, आपका शॉर्ट टाइम में आपका भी टाइम जाया ना कहो, वेस्ट ना हो, और पूरा वीडियो भी ना देखना हो, इसीलिए मैं पहले बता देता हूँ इसका फॉल्ट। तो देखिए यहाँ पे USB नॉट वर्किंग का कंडीशन, यहाँ पे देखिए ये जो यहाँ पे देख रहे हैं L17 L16 फ्रंट वाले का मैं बता रहा हूँ, ये दोनों का। तो इसका ये है प्रोटेक्शन, ये चेक करोगे इधर इस साइड में और एक इस साइड में बीप आना चाहिए, फिर एक इस साइड में एक और एक साइड में बीप आना चाहिए। अगर बीप नहीं आता है दोनों में, ऐसे करके चेक करना है, तो आपको ये दोनों हटा के इसको सीधा सीधा इधर से इधर जंपर कर देना, हो जाएगा ठीक, चलने लगेगा 100%। और बाकी इधर भी यही सेम कहानी है। ये देखिए यहाँ पे लाइट कर देते हैं बंद। तो यहाँ पे देखिए कुछ इनके लिए यहाँ पे और यहाँ पे दिया हुआ है, दो जगह दिया हुआ है प्रोटेक्शन, और इसके लिए यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए ये यहाँ पे दो दिया है। तो देखिए इसमें भी यहाँ पे चेक करेंगे और इधर चेक करेंगे इधर, तो बीप आना चाहिए, नहीं आया तो ये कहने की ख़राब है। ठीक है, तो चलिए इसको चेक कर लेते हैं एक बार एज पर नॉर्म्स, आपको दिखा देते हैं कि कैसे चेक करते हैं। ठीक है, तो मैं ट्राई कर रहा हूँ दिखाने के लिए। बजर मोड पे हम चेक करेंगे, तो चेक करना आना चाहिए, उसके बाद से फॉल्ट अपने आप कर लोगे, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे एक ही यहाँ पे लगाएंगे और एक यहाँ लगाएंगे, बीप करना चाहिए। देखिए नहीं बीप कर रहा है। फिर एक अंदरूनी अंदर वाला पिन चेक किया, फिर यहाँ चेक किया और यहाँ चेक किया, तो बीप नहीं आ रहा। अब बात करते हैं यहाँ पे, ये देखिए ये वाला, तो ये वाला भी सेम है। तो इसमें हमारा वीडियो रिकॉर्डिंग के चक्कर में ये देखिए, और यहाँ पे भी नहीं आ रहा है। ओके, और यहाँ पे भी नहीं आ रहा है, तो यानी कि ये भी ख़राब है। ओके, तो आप समझ सकते हैं कि इस तरह से चेक करके आप जान सकते हैं कि यहाँ पे USB सेक्शन की बाइसिंग ओपन हो चुकी है, जिसकी लाइन ब्रेक हो चुका है। आप इसको एक फ्यूज़ की तरह दोबारा फ्यूज़ जैसे लगता है वैसे जंपर कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा 100%। आई होप ये वीडियो अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में। थैंक यू।